दोस्तों, ये बज्जी 12 साल से हमारे घर में है और इसको सचिन देख रेख करता है। 12 साल इसको हो गया है, लेकिन अभी तक पूरा ठीक ठाक है देख रेख की वजह से। ये वाला दाना खाता है बज्जी दोस्तों। 300 रुपये के 1 किलो के पैकेट आता है। बहुत दिन चल जाता है, 5-6 महीने।